क्या हेडलाइन है भाई? मक्खन दा स्वाद पवेगा महंगा। जाग गया मैडम, जाग गया। Excuse me, madam. Hello, how are you? तुम्हारा मौसा है, चाचा है या ताऊ है जो मैं तेने बताऊं अपना हाल? नहीं मैडम, सॉरी, माफ कर दीजिएगा, मैंने तो बस ऐसे ही पूछ लिया। मच्छर बहुत है। वे मच्छर बहुत है तो क्या मैं जो है स्प्रे लेके थारे घर पे आऊं? नहीं मैडम, आप एक्चुअली मच्छर मारने की मशीन भी लगा सकती हैं। मेरा मतलब है आप मच्छरदानी भी लगा सकती है ना। अरे अरे Well, dudes, what is the problem is the? ये कौन से देश से आए हैं? भाई अफ्रीका के घने जंगलों में एक गांव है छिछोरा, वहां का बासी है यो। Carry on. बात को ज्यादा मत घुमाओ, मामला क्या है वो बताओ। ओके बाय। जी जी मैडम, मेरा नाम है राजू रस्तोगी। मच्छर बहुत है यार। मैडम मेरी एक साली है। गोरी है या काली है? साली मेरी है कि तुम्हारी? शादीशुदा है या कुंवारी? अरे ऐसी बातें करके इन दोनों को मत पिटवाओ। मामला क्या है जल्दी से बताओ। ओके बाय। तो ठीक है मैडम, सुनिए मैडम। अबे गजल गा रहा है तू? सुनिए, गला खखार के बिल्कुल ही सुपारी और चूना चाट के और शॉल डाल के कंधे पे एक महफिल जमेगी। हुक्के गुड़गुड़ाएंगे, फिर जो है तू बताएगा अबे साली को क्या हुआ है? प्यार। ओहो, मतलब हीर नू रांझा मिल गया है जी। अरे तो खुशखबरी है यार, इस पे तो पार्टी बनती है। अरे पार्टी गई तेल बेचने। मैडम देखिए, एक दिन रात को 2 बजे मैं पानी पीने के लिए उठा। मच्छर बहुत है यार। मैडम मैंने देखा कि मेरी साली के बेडरूम का दरवाजा खुला है। मैडम मैंने बेडरूम में झांक के देखा तो वहां उसका बॉयफ्रेंड था। जी नहीं, बॉयफ्रेंड क्या, वहां तो साली भी नहीं थी। मच्छर बहुत है यार। कहाँ है मच्छर यार? कहाँ गई साली? मैडम मैंने पूरा घर छान मारा, एक एक कमरे में देखा मैडम, लेकिन मेरी साली कहीं नहीं मिली मैडम। उसके बाद मैं छत पे चढ़ गया और छत पे चढ़ के मैंने क्या देखा? मैंने देखा कि बाजू का जो मैदान है वहां बांसुरी बज रही है। ओ, तो तुम्हारी साली बांसुरी बजा रही थी? जी नहीं, मेरी साली वहां नाच रही थी। ओहो महाराज, तो तुम्हारी साली नाचती भी है? अरे ये बात मुझे उसी दिन पता चली। कुछ देर खड़े होके मैंने भी नाच को बहुत एंजॉय किया। फिर कुछ देर बाद मुझे रियलाइज हुआ कि अरे वो तो मेरी खुद की साली है। मच्छर बहुत है यार। और बांसुरी कौन बजा रहा था? भूत? नहीं मैडम, वो बांसुरी दरअसल वो लड़का बजा रहा था जिसके प्यार में मेरी साली ऑरेंज जूस हुए जा रही है। मच्छर बहुत है यार। तो तू क्या चाह रहा है हाँ? कि छोरे की जगह मैं बजाऊं बांसुरी? नहीं मैडम, मुझे लगता है कि ये चाह रहा है कि इसकी साली की जगह आप नाचें। सॉरी। ऐसा है, मैं समझ गई हूँ। ये घना जो है ना रूटीन केस है, बेकार वाला है। इसमें क्या है, छोरी थारी साली को प्रेम हो रखा है छोरे से, और छोरा अकॉर्डिंग टू यू एक बेकार बुरा छोरा है थारी नजर में। तो तू चाह नहीं रहा है कि उनका लप्पा झप्पा हो। यू आर द विलन, करेक्ट? करेक्ट मैडम, करेक्ट। देखिए मैडम, मैं जानता हूं कि ये केस पुलिस केस बनने लायक नहीं है मैडम। मच्छर बहुत है यार। मैडम लेकिन मैडम मैंने आपका बहुत नाम सुना है मैडम, आप सब लोगों की बहुत मदद करती हैं मैडम, मेरी मदद कीजिए ना। मच्छर बहुत है यार मैडम, वरना मेरी साली गलत हाथों में पड़ जाएगी मैडम।
ठीक है, बुलवाओ इसकी साली ने, करे छोरी से बात। मैडम ये मेरी साली है, मच्छर बहुत है। नाम क्या है थारा? प्याली। हैं? क्या है प्याली? अबे केतली में पैदा हुई थी, नाम धरा प्याली से। मैडम हमारे यहाँ पे सबके ऐसे ही नाम है। कलेजा चीर के। मेरी दीदी मतलब इनकी बीवी, उनका नाम है कटोरी। कोई ले गया मेरा दिल करके चोरी। माँ का नाम है तस्तरी, मैं हूँ उस पर मरी। और पापा का नाम है भगोना। कब होगी मेरी शादी और कब होगा मेरा गोना? कलेजा चीर के। तुम्हारे भाई का क्या नाम है? चमचा। और भाभी का चम्मच। किसके लिए दीवानी हो रही है तू? हैं? किसके लिए इतना कलेजा चिर रहा है? और बिल्कुल लहंगे और मेहंदी और पूरी जो है गहने वहने सजावट हो रही है, शादी की इंतजार हो रही है। वो है श्याम और मैं हूँ उसकी राधा। प्लीज। कलेजा चीर के। शाम, वो बांसुरी बजाने वाला शाम है, जिसकी तरफ तू बिल्कुल आकर्षित हो रही है, बिल्कुल मैग्नेटिक इफेक्ट हो रहा है, चुंबकीय बरमूडा ट्रायंगल हो रहा है, वो खींचे ले रहा है तेने। मैडम वो बांसुरी ही ऐसी बजाता है कि मैं पागल हो जाती हूँ। मैडम मैं श्याम से बहुत प्यार करती हूँ और उसके बिना जी नहीं सकती। प्लीज। कलेजा चीर कर। गोपी, ओपे। Bum chicka packa chum bum chicka packa chum bum chicka packa chum bum Gopi? chicka packa chum bum chicka packa Gopi? chum bum chicka packa chum bum chicka Gopi? packa chum bum chicka packa chum bum chicka packa chum bum chicka packa chum bum पोस्टमार्टम के लिए भेज दो लाश को। एक मिनट मैडम, एक मिनट। Cheers! हैं? चीयर्स। किस लिए बेहोश हुआ था? और क्या है मम्मी जी, मैं जरा इमोशनल टाइप हो गया था जी। आज फिर कहीं हीर रांझा की दास्तान ये दुनिया वाले दस्ताने में न डाल दें तो प्यार करने वाले पंछी कहीं जुदा ना हो जाए जी। हीर को जो है अडॉप्ट कर ले तू, अपनी बसियत इसके नाम लिख दे, इसका कन्यादान कर दे। कैरी ऑन। ऐसा है तुम हमारे स्टाफ को बेहोश वगैरह करे ले रहे हो, लोगों के दिल बैठे जा रहे हैं तुम्हारी वजह से। तुम दोनों निकलो जीजा साली, हम करते हैं कुछ। चलो जी, मच्छर बहुत है। ठीक है मैडम। यार क्यों यार? कलेजा चीर के। अबे इसकी कल में चीर दे अपने जीजा की। बिल्कुल सब डर रहे हैं, बालक वालक छुप रहे हैं अपने घर में इसको देख के, ऐसा बिल्कुल ही जी घर जाके आओ आओ। विलन सब दिख रहा है। निकलो। अरे इधर इधर। उसको बुलाओ जरा, बांसुरी जो बजा रहा है, क्या नाम है छोरे का? शाम है, बिल्कुल ही पाइड पाइपर हो रहा है। हम भी देखें कैसे छोरियां अट्रैक्ट हो रही हैं, उसके पीछे पीछे चलती जा रही हैं, कहीं बाहर से ना कूद पड़े। जस्ट कॉल द शाम द दिस थिंग, बांसुरी वाला। ओके। मैं जरा राउंड मार के आ रही हूँ। हमें पता था आज हमारे साथ ऐसे ही होने वाला है। सुबह सुबह राशिफल में हमने पढ़ा था कि शनि हम पर भारी है और मंगल भी आभारी है। कि इस कड़कती धूप में ऐसा हो जाएगा ये हमने नहीं ना सोचा था। अब हम क्या करें? गुरुजी ने हमें एक प्रॉब्लम तोड़ नृत्य बताया था, वो करके देखिए क्या? या तो बाइक शुरू हो जाएगी या हमें लिफ्ट मिल जाएगी। गुरुजी प्लीज जरा म्यूजिक में हेल्प करिए ना, प्लीज प्लीज प्लीज। म्यूजिक। सर क्या बे? सर,
सर सर are you okay? आई एम वेरी ओके मिस चौटाला। और प्रॉब्लम क्या है ना, हमारी फटफटिया जरा बंद हो गई है और चालू होने का नाम नहीं ले रही है। तो जरा हम अपने गुरुजी को याद कर रहे थे, बस और कुछ नहीं। ओहो, चलिए कोई बात ना है सर, आइए मैं अपने छोड़ दूं। सच? हाँ। तो काम करिए ना, आप यहाँ आइए और हम वहाँ जाकर आपकी जीप चलाते हैं। क्यों सर? वो यूं कि हम आज तक किसी भी लड़की के ना लेफ्ट पर नहीं ना बैठे। तो देयर इज ऑलवेज अ फर्स्ट टाइम सर। आइए आज बैठ जाइए। फर्स्ट टाइम? हाँ हाँ। कर ले। हाँ हाँ। व्हाट इज देयर? व्हाट इज देयर? चलिए। लड़की के प्रेम का झूला कभी मत झूलना, वरना जैसे ही होगी तेरी शादी समझ इस दुनिया से होगी तेरी बर्बादी। जैसे ही तेरी शादी होगी तू इस दुनिया से निकल जाएगा। रुको रुके रुके रुके, हमें मरना नहीं है। मेरा मतलब है हमें बहुत सारा काम करना है। आप चौकी जाकर काम करिए, हम अपना काम खत्म करके चौकी पहुंचते। ओके। ऑटो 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 ऑटो, रुको। अबे रुक बे। अबे वो कहाँ है? बांसुरी बाधक आया क्यों ना अब तक? बात करो हमी, ही इज कमिंग। ओके बाय। वाह वाह वाह। अरे मैडम, ये तो इतनी अच्छी बांसुरी बजाता है कि लड़कियां क्या लड़के भी खींचे चले आएंगे। यस मॉम, शी इज वेरी गुड। सीन आए ही है। हाँ भाई, तू है शाम बांसुरी वाला? जी मैडम, इश्क इमोशनल है। मैं जानता हूं कि मेरी महबूबा का जीजा कभी नहीं आने देगा मेरे इश्क का नतीजा। इश्क इमोशनल है और मैं ये भी जानता हूं कि उसी ने मेरे खिलाफ यहाँ आकर मेरी इश्क की बांसुरी तोड़ने का प्लान रचाया है। इश्क इमोशनल है। तू प्याली से प्रेम करे? जी मैडम। ठीक है, तू निकल, हम करते हैं कुछ ना कुछ। थैंक यू मैडम। इश्क इमोशनल है। अरे अरे हेलो, अरे मैडम आप बिना एक नंबर की बोली है। मैडम आपने इतनी सी बात करने के लिए बुलाया था उसे। बात इतनी सी जितनी तेने लगे है ना, उतनी सी है कोई ना। मामला कुछ और है। आज रात प्याली को अपने कमरे में बंद करवा दो, ताकि जब शाम अपनी बांसुरी बजाए तो उसकी धुन सुन के वो बाहर ना निकल पाए। मैडम आप? अरे मैडम ना, थारी राधा थारी बांसुरी की धुन पर दीवानी हुई चंद्रमुखी। ये आप क्या कह रही हैं? इश्क इमोशनल है। हाँ हाँ, अरे इश्क इमोशनल है, तभी तो चौकी में थारी बांसुरी की धुन सुनकर मैं दीवानी हो गई, मैं बावली हो गई। सुन, चल हम दोनों शादी करके जन्म जन्म के लिए एक हो जाएं। कहीं इसमें इसकी कोई चाल तो नहीं? अगर है भी तो मैं भी कोई कम चालबाज नहीं हूं। वो प्याली छोरी जो है ना, उससे तू प्रेम करे? प्रेम करता था, लेकिन अब से सिर्फ तुम ही मेरी सच्ची मोहब्बत हो। इश्क
इमोशनल है। सच? तो कल 10 बजे चौकी आ जा, फिर हम लोग घूमने चलेंगे। मच्छर बहुत है यार। चपेट मारूंगा कान के नीचे। ठीक है, मैं कल ठीक 10 बजे चौकी आ जाऊंगा। इश्क इमोशनल है। ओह वाह मैडम वाह, आप तो क्या कटीली नचनिया है। मच्छर बहुत है। मम्मी जी, व्हाट इज द प्लान इज द? बस ये वैसे जरा कल चौकी तो आने दो, फिर देखो कैसे फंसाती हूँ साले को।